एक क्विक एंड सिंपल रेमेडी आपके कफ को हटाने के लिए। वेदर चेंज की वजह से बुखार, जुकाम, कफ बहुत चल रहा है, तो आप उसको कैसे घर बैठे सिंपल भुने हुए चनों से ठीक कर सकते हैं। आपको ये करना है कि एक मुट्ठी चने लेने हैं और उसको चबा के खा लीजिए। बस एक ही बात का ध्यान रखना है आपको कि उसके बाद 1 घंटे तक आपको कुछ भी लिक्विड नहीं लेना है, ना पानी, जूस, चाय, कुछ भी नहीं आपको लेना है। इससे क्या होगा, जितनी ड्राइनेस आपको, चाहे कितना भी पानी पीने का मन हो रहा, पर आपको पानी नहीं पीना है। इसको आप 3 दिन करिए, रोज एक मुट्ठी चने खा के 1 घंटे तक कुछ लिक्विड मत लीजिए और फिर इसकी ट्रिक देखिए कैसे आपका पूरा कफ आपके स्टूल के थ्रू निकल जाता है और आपको बिल्कुल हेल्प मिल जाती है। थैंक यू।